दोस्तों कैसे हो, आशा करता हूँ अच्छे होंगे। ये XP 1000 देख सकते हैं, RZR रेंजर, ये रेंजर है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और इसका फॉल्ट कोड है 65590 और 65592। तो उसके पैनल बोर्ड चलते हैं, देखते हैं, फॉल्ट कोड दिखाता हूँ पहले आपको। और उससे पहले क्या किया मैंने, इसका बेल्ट वगैरह जो था नीचे, ये ढक्कन खोला और बेल्ट वगैरह चेक किया कि बेल्ट तो गड़बड़ नहीं है, लूज है, कुछ हो रही है, ठीक है। इसके बाद इसका जो प्लग है ये खोल दिया है, तो मैंने इसका मैनुअल चेक किया तो इसमें ये दोनों दिखा रहे थे प्लग, ये मैग और ये नंबर 2 पिस्टन है, जिसमें लिखा हुआ क्या कहता हूँ आपको, PTO, ठीक है। ये मिसफायर दिखा रहा है 6590002 6592 65592, ये है 765592, ये है, ठीक है। और ये 65590, तो ये कोड दिखा रहा है। ये इसका मैंने मैनुअल देखा है, लेकिन इसके बावजूद भी और मैं वीडियो देखा एक बार, तो ये उसे कंपनी है ये, तो जो अंग्रेजी में इंग्लिश में बोलते हैं, तो इसमें ये बेल्ट का भी दिखा रहे थे। तो इतना मैंने काम कर दिया है, ठीक है। इतना काम करने के बाद मैं आगे बढ़ता हूँ। इसको डाउन कर दिया, इसको खोल के मैं साफ़ कर दिया एक बार, ठीक है। अच्छा, तो ये डाउन करो, चलते हैं। देखो दोस्तों, बैटरी, इसका कनेक्शन हटाया मैंने, 10 मिनट वेट किया, माइनस नेगेटिव, और उसको दोबारा लगा दिया, ठीक है। लगाने से क्या है, जो फॉल्ट कोड है उस तक चला जाए, नहीं जाएगा तो नेक्स्ट कार्य बता रहा हूँ क्या करना है आपने, ठीक है। चलते हैं आगे, ठीक है। ठीक है, अंदर चलते हैं, चाबी उठाते हैं और कोड देखते हैं, ठीक है। ये लिखा हुआ रेंजर, तो ये लगाते हैं चाबी, हम चाबी लगाई और उसको ये ऑन कर दिया, ठीक है। तो ये देख रहा है डेटा कोड दिखा दिया आपको, ये दिख रहा है कोड, देखो आपको पता चल रहा होगा, ये है कोड। अब हम इसको चेक करते हैं। ये है क्या, उसका दिया है, देखो अभी अलग दिखाने लग गया, 1752000344, ये दूसरा दिखा रहा था, अभी मैं ये दूसरा दिखाने लग गया। तो उसका कोड क्या है मैं आपको बता दूंगा, और मैं दोबारा बताता हूँ। देखो ये देखो, और बस यही कोड है, ठीक है, 520344। इसके बारे में कैसे होगा मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। तो ऑफ़ करूंगा मैं एक बार, फिर ऑफ़ करता हूँ मैं इसको, स्क्रीन को, फिर एक बार ऑन करता हूँ, ठीक है। पहले जो बताया था वो दिखा रहा था, लेकिन अभी ये चेंज हो गया है, तो मैं दोबारा देख लेता हूँ एक बार, ठीक है। दोबारा मैं दबाता हूँ, देखो डायग्नोस्टिक, ये देखो ये दिखा रहा है, ठीक है। अब मैं स्टार्ट करता हूँ एक बार इसको, गाड़ी करता हूँ न्यूट्रल पे। गाड़ी को वैसे न्यूट्रल पे रखना है जब भी स्टार्ट करना है। एक बार देखिए न्यूट्रल हो गया। अभी करते हैं स्टार्ट। अब इसको हमने क्या करना है, 4000 RPM, ये देख सकते हैं, 4000 RPM से ऊपर हल्का रखना है, और लगभग 30 सेकंड तक रखना है, इससे ऊपर से कम नहीं रखना है। उसके बाद फिर चेक करेंगे बार फुट जा रहा है या नहीं जा रहा है, ठीक है। हमने एक्सीटर दे दिया, करते हैं थोड़ी देर। तो दोस्तों ये फॉल्ट कोड चेंज हो गया है, अभी इस बार किया है तो नहीं हुआ है, तो अभी नेक्स्ट मैं जो भी है बताऊंगा मैं आगे जो प्रॉब्लम है, अब चेक करता हूँ फिर बताऊंगा। और जो मैंने आपको फॉल्ट पहले बताया था,
6590 जो है और 6592 वो दोनों क्या है प्लग के हैं, स्पार्क प्लग के। उनको खोलो, साफ़ करो और करो, वो फॉल्ट हो जाता है। 4000 RPM करके जैसे मैंने किया ऐसे कर दो तो ये सॉर्ट आउट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट ये फॉल्ट है, इसको मैं देखता हूँ क्या है, तो मैं बताता हूँ। दोस्तों मैंने दोबारा जिसका एयर फिल्टर है अच्छे से साफ़ करना है, बहुत ही बढ़िया तरीके से साफ़ करके। जो उसका एयर फिल्टर टू थ्रोटल है, उसका पाइपलाइन जो है, पाइप जो हॉस पाइप है, उसको साफ़ करना है बहुत अच्छे से। उसके बाद क्या करना है, थ्रोटल क्लीनर की मदद से उसको साफ़ करना है, बढ़िया से साफ़ करके लगाना है। लगाने के बाद मैंने 1-2 किलोमीटर चलाया, उसके बाद ही चला गया फॉल्ट, बिल्कुल क्लियर हो गया फॉल्ट। ठीक है, और कोई भी जानकारी चाहिए आपको प्लीज़ कमेंट मोबाइल नंबर दो और मैं आपको पक्का दूंगा। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू, धन्यवाद।